Everybody, this is Tarot Genie. Welcome to the channel. Thank you so much for joining me, guys. And let's do a Abhisha reading. So I think I have done Manisha ka reading. I have done Jia's reading as well. Abhiya ka reading bhi ho gaya hai. Abhisha ka nahi kiya hai. And wahan pe kafi kuch confusion chal raha hai. So I think this clarity coming through this cards will be well appreciated. And if you like the guidance, please do like and share and subscribe, guys. So if you like the video, I get to know that yes, you are liking the guidance, you are appreciating the guidance, you are showing some gratitude for all the clarity that you are getting from the universe. And we should absolutely be appreciating that and showing some gratitude from our end also. Okay? That is called what? Energy exchange, right? Instead of taking so much of energy debt, itti energy lete ho, itti clarity lete ho, give, even if it's a free like, give it, if that is all that you can give, at least you're not going back with the loads of energy debt. हम बात कर रहे हैं अभिषा की एंड हमें कौन सा कार्ड आ गया है. हमें आ गया है सैडनेस का कार्ड, डिसअपॉइंटमेंट का कार्ड, हर चीज लॉस का कार्ड एंड यहाँ पे स्ट्रगल. ओके, स्ट्रगल स्ट्रगल स्ट्रगल. आई थिंक दिस इज एग्जैक्टली अभिषेक की एनर्जी है. अभी मैंने बहुत ही लंबा चौड़ा ज्ञान भी दिया है पहले वाले वीडियो में. आई डोंट नो इफ क्वाइट पॉसिबली आई वुड हैव रिलीज्ड बाय नाउ, और आप वो वीडियो सुन सकते हैं बिकॉज इन दैट वीडियो आई एम ऑल्सो टॉकिंग अबाउट अभिषेक and all that he is going through and how you can take a higher road and have a bigger heart and forget or rather forgive people's imperfection, because when you forgive somebody's imperfection, you score yourself a chance ki you can also be, you know, given a chance. When you make a mistake, you can also be forgiven. To isiliye selfish dhang agar kisi ka judgment nahi kar, agar judgment ki aadat hai, are ye to galat hai, isko judge kar dete hain. तो याद रखना कि जब भी हम दूसरों को जज करते हैं तो अपने लिए भी एक साइन कर लेते हैं बॉन्ड की, ओके जज मी ऑल्सो समडे सम टाइम व्हेन आई विल नॉट बी विलिंग यू नो वांटिंग टू बी जज्ड, जहां पे आई विल बी रियली प्रेइंग फॉर सम अंडरस्टैंडिंग एंड यू नो प्रेइंग फॉर सम अंडरस्टैंडिंग. वहां पे क्या होगा, वहां पे आपका ये वाला यू नो डॉक्यूमेंट आएगा कि कहीं तो आपने भी किसी को जज किया था. सो डोंट जज, इट्स ओके, पीपल मेक मिस्टेक्स, लेकिन जो मिस्टेक्स करते हैं उनको भी अपने मिस्टेक्स से सीखना चाहिए. भाई बहन की चीजों को इतना लाइटली नहीं लेना चाहिए, स्पेशली इन इंडिया, बिकॉज आपने ही जब बोला है तो पीपल कैन क्वेश्चन यू, राइट. सो पीआर के चक्कर में आके कुछ भी काम नहीं करना चाहिए जिसमें दिल हमारा नहीं मानता है. एनीवेज, अगर आप अभी देखो तो यहाँ पे पूरी तरह से डिसअपॉइंटमेंट है एंड दीज आर ऑल द अटैक्स दैट दिस पर्सन इज गेटिंग एंड ही इज फाइटिंग इट, ही इज ट्राइंग टू फाइट इट. तो वो चीजें हैं. दिस इज एग्जैक्टली द एनर्जी दैट ही इज डीलिंग विथ आफ्टर ही सेड कि इसके बोलने से बहन बोला, उसके बोलने से बहन बोला, या जो भी है यही हो रहा है. Can we please know Abhisha's, yani ki Abhishek and Manisha's energy? Two of Cups reverse ho gaya hai. Balance karne ki relationship ko koshish. What is happening in here? Two of Cups jo ulta hua tha, usko kya kar rahe hain ab aap? Balance karne ki koshish karna chah rahe hain. But zyadatar to kya ho raha hai? Fighting the opposition. Allegations. People attacking you. All the Abhisha people attacking. Anyways, this is what it is. So let's see, क्या हो रहा है? Justice in reverse, lovers का card. All right, we have the cards. Justice in reverse फिर से. अभिषेक की energy, fire fighting mode में, scattered. क्या करना है? नहीं करना है. देख रहे हो? This is the attack mode में. Like taking on the opposition, answers, answers, answers. What is it your problem? Explaining himself, taking actions. क्यों? क्योंकि यहां पर कुछ चीजें उस कोई action हुआ है जिससे क्या हुआ है, बैलेंस बिगड़ गया है. इन एंड वी आर टॉकिंग अबाउट अभिषा, राइट. अभिषेक एग्जैक्टली द सेम थिंग. नाउ सी, दिसंबर वाली रीडिंग जो की थी मैंने, जहां पर मैंने बोला था कि अभिषेक एंड मनीषा, ये सामने में कुछ दिखता है, बैलेंस दिखता है, लेकिन इतना भी ज्यादा बैलेंस नहीं है. देयर इज समथिंग स्टरिंग बिहाइंड द सर्फेस. बैलेंस नहीं है इज एग्जैक्ट वॉज द एग्जैक्ट वर्ड दैट आई यूज्ड. ये जस्टिस का कार्ड है और यहां पे बैलेंस है.
सी दिस इज द बैलेंस, यहाँ पे बैलेंस दिख रहा है आपको, ये देखो तराजू, इसको हम लोग इंग्लिश में बैलेंस भी बोलते हैं। अब क्या है कि उस समय जब मैंने आपको बताया था कि बैलेंस बिगड़ा है, दैट वाज अ इंट्यूटिव हिट जो मैं अंदर से लेके आ रही थी, सामने से नहीं पता चल रहा था। दैट वाज अ टोटल इंट्यूटिव हिट माय स्पिरिट गाइड्स गाइडिंग मी टू टेल यू, जो कि लॉट ऑफ पीपल मेड फन ऑफ दैट गाइडेंस। अरे बाबा ये क्या है, आई डोंट नो व्हाई सम पीपल एग्जैजरेट देयर ओपिनियंस। मान लो कि आपको समझ में नहीं आ रहा है रीडिंग, रीडिंग आपको पसंद नहीं आ रही है, यू कैन से दैट इन अ वेरी यू नो एलिगेंट वे ऑल्सो, नो इन अ वेरी जैसे कि पढ़े लिखे लोग बोलेंगे। मैंने कि प्रॉब्लम क्या है ना कि टीवी सीरियल देख देख के इतना ड्रामाबाजी हमारे खुद में घुस गया है कि हम सीधी तरह से बात ही नहीं कर पाते हैं। एनीवेज, तो मैं आपको बेसिकली क्या बता रही थी कि वो जो अंदर से था वो वाला कार्ड, मैंने ये वाला कार्ड यूज किया था। लेट मी शो यू दिस कार्ड, आई थिंक दिस कार्ड वॉज हियर, दैट वॉज अ वेरी बिग वेरी इंटरेस्टिंग इंट्यूटिव हिट दैट आई हैड टेकन, बट कुछ लोगों को तो समझ में ही नहीं आता है, समझ में नहीं आता है या फिर जानबूझ के समझना नहीं चाहते हैं बिकॉज दे कैन नॉट अप्रिशिएट। एनीवेज लेट्स सी, दैट वॉज अ सुपर ऑसम गाइडेंस दैट आई हैड पिक्ड अप। बैगेज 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 बहुत रहता था अभिषेक, और उसके ये बैगेज क्यों रहता था पता है, ये मनीषा का बैगेज बैगेज था, क्योंकि वो जानती थी कि सी व्हेन पर्सन लव्स यू इन दैट वे और नॉट दैट वे, यू कैन पिक इट अप, एंड दैट इज वाई शी वॉज लाइक वेट हैंग ऑन हैंग ऑन हैंग ऑन। बट इसकी स्कैटर्ड एनर्जी अभी भी देखो वही एनर्जी है, स्कैटर्ड है, अभी थोड़ी फायर फाइटिंग वाली एनर्जी है, एज इफ कि आई विल हैव टू टेक दिस ऑन। ये किस चीज को टेक ऑन कर रहा है, सिक्स ऑफ सेवन ऑफ वॉन्स, क्रिटिसिज्म अटैक, इसको हैंडल कर रहा है, वो आंसर कर रहा है। ये वाला कार्ड था ना, अटैक हो रहा है और वो हैंडल कर रहा है, सो वो भी काफी फायर फाइटिंग मोड में होगा अभिषेक, डिफेंसिव राइट, ऑफेंसिव राधा, ऑन द डिफेंस ऑफेंस। तो मैं आपको दिखा रही हूं जो अभिषेक वाला रीडिंग जो मैंने किया था ना दिसंबर में, जहां पे सामने तो दिखता था कि हर चीज ठीक है, बट देर वॉज समथिंग ब्रूइंग इन साइड, तो वही चीज बताना चाह रही हूं। गिव मी अ मोमेंट, गिव मी अ मोमेंट, या दिस वॉज द कार्ड। Temperance card is a card of balance, right? But there is no balance that you see here. Okay, this is again a major arcana ka card hai. Ye bhi major arcana ka card hai. Yahan pe dekho balance, surface ke piche, ye, this is, I just felt like, I just, at that time I had got a hint that this is a surface and there is something brewing inside the surface. And that is exactly the thing I told you at that time. But anyways, kuch logo ko pasand nahi aaya tha, ya kafi logo ko shayad pasand nahi aaya tha. Maine usse mein bola tha kya ki balance bigda hua hai relationship ka. There is something stirring inside. Okay? अब यहां पे देखो, अभी एक कितने महीने हो गए, 2 महीने हो गए ना, 2 महीने के आते आते जस्टिस बैलेंस इज एक्चुअली शोइंग यू अपसाइड डाउन। अब जो बैलेंस इनके रिलेशनशिप का अपसाइड डाउन हुआ है, तो क्या हुआ है, बहुत ज्यादा अटैक उस पर हो गया है, एवलांचे ऑफ अटैक ऑन अभिषेक, एंड अभिषेक इज फायर फाइटिंग। देख रहे हो ना जिस तरह से वो अपने घोड़े पे सवार होके ही इज टेकिंग ऑन ट्राइंग टू आंसर थिंग्स, वही एनर्जी है। चलो अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ हो रहा है। सबकॉन्शियस लेवल में कि देखो लवर्स इन रिवर्स फिर से हो गया है। पास्ट में क्या था, सब चीज बैलेंस था, कोई प्रॉब्लम नहीं था, अभिषा वाले भी खुश, ये भी खुश, पीआर भी खुश, एवरीबॉडी खुश। यहां पे देखो क्लैरिटी नहीं मिल रही है, एनवायरमेंट में कोई, किंग ऑफ कप्स है, व्हील ऑफ फॉर्च्यून होप्स में है, ओके, टेन ऑफ कप्स इन रिवर्स, ऑल राइट। अब क्या हो रहा है, बैक ऑफ द डेक में चेक कर लेते हैं। हाई प्रीस्टेस, यानी कि हाई प्रीस्टेस इज इन द रिवर्स, यानी कि हाई प्रीस्टेस ने जो चीजें अपनी स्क्रॉल बुक में छुपा के रखी थी, जो कि हमको कहां पे पता चल रहा था, 2 महीने पहले हमें यहां पे पता था, है ना, यहां पे चीजें उस समय पता नहीं थी, हाई प्रीस्टेस ने छुपा के रखा हुआ था। अब क्या हो गया, चीजें बाहर आ गई हैं, High priestess has come and revealed what was written in the scroll book. ये scroll book में आपको पता है किसको बातें पता रहती हैं,
सब कॉमन लोगों को पता नहीं रहता इसमें बात, इसमें इसकी बातें ओनली इनिशिएटेड पीपल कैन नो. समबडी हु हैज क्रॉस्ड द आई मीन यू नो हु कैन क्रॉस द कॉन्शियस एंड द सबकॉन्शियस. ओनली द इनिशिएटेड पीपल नो वॉट इज रिटन, वॉट इज द सीक्रेट बिहाइंड एवरीथिंग इज हैपनिंग, जो कि बताया भी था आपको यहां पे, पर कॉमन लोगों को समझ में नहीं आया. एनी वेज, अब हमको पता चल गया है हाई प्रीस्टेस अपने अंदर क्या छुपाई हुई थी, कौन सा राज, बैलेंस बिगड़ने का राज. यहां पे अभिषेक इज यू नो डूइंग द फायर फाइटिंग, क्वेश्चन हो रहा है, उसको जवाब दे रहा है, शांत नहीं बैठ रहा होगा शायद, प्रॉबेबली वो पास्ट में रिलेशनशिप में बैलेंस था हर चीज, ठीक है, बैलेंस बैलेंस था. अभी सबकॉन्शियस में क्या है, रिलेशनशिप अपसाइड डाउन, अभिषेक एंड जिया का ये हो रहा है. यहां पे क्या हो रहा है, एट ऑफ कप्स से बाहर निकल रहा है, रिलेशनशिप में कोई क्लैरिटी नहीं है फिलहाल, और क्लैरिटी नहीं है तो आप क्या कर रहे हो, थोड़ा सा हो सकता है कि बिना सोचे समझे रिएक्शन भी हो सकता है कि हो जाए, दैट काइंड ऑफ अ थिंग है. और व्हील ऑफ फॉर्च्यून, आई मीन लाइक प्रेइंग फॉर समथिंग. ओके, सो अभिषा की रीडिंग में क्या हो रहा है कि बेसिकली दोनों चाह रहे हैं कि, क्योंकि देखो सबकॉन्शियस लेवल में तो लग रहा है कि इनकी वाइब्रेशन पूरी लो हो गई है, लोगों का सपोर्ट खत्म हो गया है, और वो सारी चीजें ये लोग फील कर रहे हैं. क्यों फील कर रहे हैं, बिकॉज ऑफ ऑल द अटैक्स, जो अटैक हमने शफल करते वक्त देखा था ना, इट इज बिकॉज ऑफ ऑल दैट. ये वाला देखा था हमने, ये और अटैक देखा था, पता नहीं कहाँ है वो कार्ड. एनी वेज, जहां पे भी हो, तो हम क्या देख रहे थे कि पास्ट में हर चीज बैलेंस था रिलेशनशिप में, यहां पे आते आते फ़रवरी के आते आते एक एक हाई प्रीस्टेस ने बॉम्ब गिरा दिया, यू नो बॉम्बशेल गिरा दिया, अंदर की चीज बाहर आई, बहन है नहीं है क्या है जो भी है, लोगों ने पूरा अटैक करना स्टार्ट किया. ये बंदा जाके पूरे यू नो ही इज टेकिंग ऑन द अटैक्स, ठीक है, क्यों, क्योंकि क्लैरिटी नहीं है, तो हो सकता है कि ये लैक ऑफ क्लैरिटी में कुछ भी करने की एनर्जी है. हाँ, रिलेशनशिप अपसाइड डाउन हो गया है, अब क्या बचता है. यहां पे व्हील ऑफ फॉर्च्यून का होप ऑफ ईयर में आना बस हमें एक चीज बता रहा है कि दे आर प्रेइंग फॉर थिंग्स टू गेट बेटर. ओके, बस इतना ही कुछ बता रहा है. दिस इज नॉट द प्रेडिक्शन कार्ड, दिस इज देयर ओन होप्स एंड फियर, यानी कि दोनों ही चाह रहे हैं कि चीजें ठीक हो जाएं, चीजें क्या कंट्रोल में आ जाए, सब चीज, ये जो फेज चल रहा है ना लो लवर्स फेज का, और ये जो बात थोड़ी सी बाहर आ गई है, और पीपल आर ऑल्सो अटैकिंग एंड ऑल दैट, और पीपल आर क्वेश्चनिंग, वो चाह रहे हैं कि ये फेज जल्दी से खत्म हो जाए, ये हमें पता चल रहा है. और क्या बच गया है हमें, इनके रिलेशनशिप में कोई किंग ऑफ कप्स बन के आ रहा है, ये हमको पता चल रहा है. एक एक नाइट ऑफ कप्स भी कोई है, नाइट ऑफ कप्स एंड किंग ऑफ कप्स, दो कप्स का कार्ड है यहाँ पे, और यहाँ पे तो खैर इनका इनका टेन ऑफ कप्स उल्टा पड़ गया है, ठीक है, तो इनकी एनर्जी तो उल्टी हो गई है, अभिषा वाली, अभिषेक एंड मनीषा एंड अभिषेक की एनर्जी उल्टी हो गई है. यहाँ पे देखो लॉस, जो इमोशनल लॉस हुआ है अभिषेक एंड जिया के रिलेशनशिप में, कॉन्शियस लेवल पे जो इमोशनल लॉस वो फील कर रहे हैं, उससे देखो इमोशनल लॉस तो काफी दिन से था, मानो या ना मानो, क्योंकि जब बैलेंस ही इम्पैक्टेड है, बैलेंस इज वॉट, इमोशन, टेम्परेंस का कार्ड है ना, बैलेंस कप्स, इमोशन का बैलेंस, मेरी जितनी फीलिंग्स है वैसी, क्या आपकी भी उतनी ही फीलिंग्स है वैसी, नहीं, यहाँ पे कुछ तो झोल है, या फिर ऑनेस्टी नहीं है, बहुत ट्रांसपेरेंसी नहीं है मे बी, तो बैलेंस तो पहले भी नहीं था, वो अलग बात है कि लोगों को दिख नहीं रहा था. तो अब यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि इमोशनल लॉस, यहाँ पे देख रहे हो कि कितने अच्छे से यहाँ पे एक यू नो फ्रिक्वेंसी बन रही है, आई डोंट नो इफ यू कैन सी इट, एनी वेज बैलेंस नहीं था. अब जो बैलेंस नहीं था तो इमोशनल बॉडी में प्रॉब्लम्स थी, अपहील्स थी, लॉस था, अब उस लॉस से तो काफी दिन से जूझ रहे थे, अब हम बाहर निकल रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, बस आपने देखा था ना शफल करते वक्त हमें फाइव ऑफ कप्स का भी कार्ड आया था, डिसअपॉइंटमेंट, लॉस ऑफ समथिंग, लॉस ऑफ दिस रिलेशनशिप या जो भी है. तो यहां पे द थिंग इज कि कब तक लॉस फील करते रहोगे, बाहर निकलो उस लॉस से, उस लॉस से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं और फायर फाइटिंग भी कर रहे हैं. यहां पे रिलेशनशिप का एनर्जी उल्टा हो गया है, प्रे कर रहे हैं कि चीजें जल्दी